आज हम बात करने वाले किंगफिशर पक्षी के बारे में और उससे जुड़े कुछ रोचक तथ्य के बारे में। मादा किंगफिशर पक्षी नर से ज़्यादा चमकदार होते हैं। किंगफिशर पक्षी की चोंच बेहद ही लंबी और पैर बेहद ही छोटे होते हैं। किंगफिशर पक्षी का जीवन काल लगभग 6 वर्ष से लेकर 10 वर्ष तक होता है। किंगफिशर नदिया के झील के किनारे 3 से 8 फीट लंबे घोंसले बनाते हैं। किंगफिशर नदियों और तालाबों के किनारे रहना पसंद करते हैं क्योंकि इन्हें मछलियों का शिकार करना बेहद ही पसंद होता है।